हेलो गाइस, टोटल कूलिंग सॉल्यूशन में आपका स्वागत है। और ये जो आज की वीडियो है एक एलजी के डुअल इन्वर्टर विंडो एसी पर है। और इसमें आज मैं सिर्फ आपको आज मैंने इंस्टॉल किया और इसे चलाया तो फील किया कि ये जो एसीज़ में बीस्ट है, इससे बढ़िया एसी आज तक मैंने नहीं देखा विंडो एसी में, और भी डुअल इन्वर्टर है। ये जो विंडो एसी है, फर्स्ट विंडो एसी है जो तो दोस्तों इसकी मैं मोटर देखी, बड़ी छोटी सी मोटर लगाई है और इसका जो फ्लो है वो का फैन और इसका जो मतलब मेकिंग है, हर चीज़ इन्होंने इतनी खूबसूरती से बनाई कि देख के आपका भी दिल करेगा इसे लेने का। अगर आप विंडो एसी लेने का प्लान कर रहे हैं या आपका कोई दोस्त, फ्रेंड, फैमिली मेम्बर विंडो एसी के लिए प्लान कर रहा है तो एक बार इस एसी को ज़रूर दिखाइएगा और इस एसी के बारे में उन्हें ज़रूर बताइएगा। कंप्रेसर बहुत छोटा बना दिया इन्होंने और उसे भी एक थर्मली प्रोटेक्ट कर दिया है। ये कंडेंसर बड़े खूबसूरती से फिट किए गए हैं और ये पाइपिंग भी, ये देखिए जिसका फ्रंट लुक दिखा देता हूँ मैं एक बार कि इसकी फ्रंट लुक है। इसका जो ब्लोअर है ऊपर है, इसकी डिस्प्ले ऊपर है, इसका जो सक्शन पार्ट है वो बॉटम में है और बस इसका जो फिल्टर है बिल्कुल सामने वाला है। ये ऊपर से खुलता है नीचे की तरफ, तो एक फील ही आया था इसे देखकर। देख लीजिए, इसको मैं बैक साइड से भी दिखा देता हूँ आपको। सिंगल जैक डिस्प्ले है, फैन स्पीड 3 तक जाती है, मोड है इसमें 3 और टाइमर है। आपको काफ़ी चीज़ें देखने को मिल जाएंगी इसमें। ये प्योरली कॉपर में है और R32 गैस है इसमें। और जो इसका वेट है वो भी ज़्यादा नहीं है, मतलब इजी टू कैरी है। जिसका जो मैंने को ब्लोअर लगाना जो इंडोर में हवा ब्लो करेगा, उसके आगे मैंने आज तक कोई भी एसी नहीं देखा इसका ब्लो जो है। तो चलिए दोस्तों, मैं इसे हैक करके दिखाता हूँ थोड़ा सा और चला के आपको, ताकि आपको भी पता लगे मैं क्या कहना चाहता हूँ, क्या दिखा रहा हूँ। ये इसकी डिस्प्ले है, देख लीजिए। ड्राई फैन, टाइमर, स्लीप, क्लीन फिल्टर, इसमें किसी तरह के मैसेज इसको मिलेंगे। इसका बारकोड है, उसको करके देख सकते हैं। और ये 2 वेरिएंट का है फिल्टर। भाई ये तो रिपेयर भी करना मुश्किल हो जाएगा अंदर, कोई तो इसकी नॉलेज भी नहीं है। आसपास है और इन दोनों में पिछले सीजन ऑफिस वाला लेके आए थे ना, वो बढ़िया था यार। तो मैंने से लगा दिया और मैं उसको मैंने के बाद इसकी आपको बहुत ही छोटा 8 मिलीमीटर एलजी, मतलब अब तो बंद हो गया की फील है। दोस्तों मैं से चलाना स्टार्ट करती हूँ। इसके ऊपर फैन स्विच जरूर करूँ। भाई मत छेड़ो उधर से यार। क्या बता ऑटो पे पूल पे ये इसकी जो फैन स्पीड है 3 पे कर रखी है और इसका फ्लो देख लीजिए। मतलब आज तक मैंने ऐसे किसी एसी का फ्लो नहीं देखा। आपको अगर विंडो एसी लेने की सोच रहे हैं तो एलजी का डुअल इन्वर्टर 3 स्टार या 5 स्टार लीजिए।